आज हमारा इंग्लिश रीडिंग का डे 53 है और आज हम सीखने वाले हैं फोनिक साउंड ऑफ टी एच। टी एच को हम तीन तरह से सीखेंगे। इसके तीन साउंड यहाँ पर क्रिएट होंगे। फर्स्ट साउंड होगा टी एच का द, सेकेंड होगा टी एच का साउंड थ और थर्ड भी होगा टी एच का साउंड थ। अब यहाँ पर दो चीज़ें सेम है। यहाँ पर टी एच का साउंड थ दो बार मैंने लिखा है। क्यों? रीज़न है क्योंकि टी एच एक बार हम यहाँ पर स्टार्टिंग में यूज़ करेंगे और सेकंड जो हमारा होगा वो होगा एंडिंग साउंड, जैसा कि हमने डे 52 में देखा था। एग्जाम्पल देखते हैं। टी एच स्टार्टिंग का मतलब है टी एच थिन, यहाँ पर शुरुआत में सब लगा हुआ है टी एच, और यहाँ पर देखेंगे तो टी एच हमने एंड में यूज़ किया है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर दो बार लिखा है थ। एक बार टी एच हम स्टार्टिंग के लिए यूज़ करेंगे और सेकेंड टाइम हम एंड के लिए यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं हूं देव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल देव इंग्लिश ट्यूटोरियल पर। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। फ्रेंड्स, फर्स्ट साउंड जो हमारा है वो है टी एच। टी एच का साउंड होगा द। आप बहुत ही बार कंफ्यूज रहते होंगे कि कभी कभी टी एच को द कहते हैं, कभी थ कहते हैं, तो ऐसा होता क्यों है। तो ये क्लियर आपका आज डाउट हो जाएगा। तो देखते हैं फर्स्ट साउंड हमारा टी एच। इस टी एच को हम यहाँ पर द प्रोनाउंस करेंगे, टी एच द। अब ये द हमने यहाँ प्रोनाउंस किया, तो ये द कब कब यूज़ होता है। देखिए ऑलमोस्ट मैंने जो यहाँ पर लिखा है ये सारी ही चीज़ें प्रोनाउन हैं। क्या है? प्रोनाउन। दिस, दैट, दे, देम, देन, दीज, दोज, देयर, ये सारी ही चीज़ें प्रोनाउन में आती हैं। ऑलमोस्ट मैं बोल रहा हूँ, ऑलमोस्ट। और देखते हैं एग्जाम्पल में टी एच ई द। सेकेंड एग्जाम्पल हमारा है टी एच आई एस दिस। क्या है? दिस। द आई एस इस दिस। थर्ड एग्जाम्पल है द एट दैट। टी एच द ए टी एट दैट। और अगला है टी एच ई वाई दे। टी एच ई वाई दे साउंड होगा यहाँ पर, ई वाई दे। वाई साउंड यहाँ पर साइलेंट होगा, वाई टी एच ई दे। ई का साउंड होता है ए, तो ये दे, वाई साइलेंट है। अगला है टी एच द ई एम एम डेम, डेम। अगला है टी एच ई एन देन। टी एच द ई एन एन देन, देन। अगला है टी एच द एंड ई एस ई दीज। क्या है? दीज। यहाँ देखेंगे टी एच आई हमने यहाँ पे इसको प्रोनाउंस किया था दिस, और ये इसका ही प्लूरल फॉर्म है, बहुवचन। सिंगल के लिए हम दिस लगाते हैं, अब बहुत के लिए दीज लगाते हैं, तो ये दीज कुछ इस तरह से होगा, दीज। ये ज नहीं, ज, और ये दिस, ऐसा दिस। अगला है दोज, द ओ एस ई ओज, ये दोज, दो ज, दो ज नहीं कहना है, दोज। और आखिरी साउंड होगा हमारा देयर। टी एच ई आर ई देयर। टी एच प्लस ई आर ई देयर। तो हमने द साउंड को सीखा। एक बार फिर देखते हैं। टी एच ई द, टी एच आई एस दिस, टी एच ए टी दैट, टी एच ई वाई दे, टी एच ई एम देम, टी एच ई एन देन, एंड टी एच ई एस ई दीज, एंड टी एच ओ एस ई दोज, और आखिरी है देयर। तो ऑलमोस्ट मैंने सारे ही द से शुरू होने वाले मैंने प्रोनाउंस जो भी थे वर्ड्स मैंने कवर किए हैं, लेकिन फिर भी अगर कोई छूट गया हो तो आप देखते ही पहचान जाएंगे। अगला साउंड हमारा है टी एच, सेम। तो ये है इसका साउंड, इसे हम प्रोनाउंस करेंगे थ, और ये थ स्टार्ट में है। टी एच थ इन थिन। टी एच थ आई एन इन थिन। और सेकेंड होगा थिंक। ये है टी एच आई एन थ इन थिन, थ इन थिन। सेकेंड है थिंक, टी एच आई एन के,
थिंक, थ इंक, थिंक। थर्ड है TH, थ ICK, इसे कहेंगे थिक, थ एक, थिक। अगला है THIRTY, 30, 30, TH थ और T 30। अगला है थम, THUMB, थम। यहाँ पर B साइलेंट होगा, B का साउंड आपको निकालना नहीं है। थंब अगर कहेंगे तो रॉन्ग होगा, इसे सिर्फ कहना है थम, M पर स्टॉप, थम, थम, थंब रॉन्ग होगा, थम। B साइलेंट, B। अगला है थॉट, THOUGHT, थॉट। अब यहाँ पर कुछ वर्ड्स ऐसे आपको मिलेंगे जहाँ पर आपको प्रॉपर मिलाकर पढ़ने में प्रॉब्लम होगी, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जहाँ पर कुछ अल्फ़ाबेट साइलेंट होते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो TH थॉट, मैंने देखिए थॉट, यहाँ पर ये UGH ये पूरा साइलेंट हुआ। क्या कहा मैंने? थॉट। ये कुछ इस तरह से आप लिखना है हिंदी में, थॉट, थॉट, थॉट। थॉट नहीं है ना, तो थाट है, इट्स थॉट। ये UGH साइलेंट है। अगला है थ्रेड, थ्रेड, THR थ्र, EAD एड, थ्रेड, थ्र, एड, THR थ्र, थ्र, ये। और अगला है आखिरी साउंड THROUGH, ये कहेंगे थ्रू, THROUGH, ये है आपका थ्रू। इस तरह का साउंड हिंदी में आप कहेंगे थ्रू। तो यहाँ पर भी थ्रू आपने यूज़ किया, THRU थ्रू, और यहाँ पर OGH साइलेंट हो गया, तो थ्रू। फिर देखते हैं, थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता है आपको, क्योंकि कुछ यहाँ पर जो वर्ड्स हैं ये स्पेलिंग को आप मिलाकर आप देखेंगे तो आपको अलग ही साउंड आएगा, लेकिन इसका एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन जो है मैंने आपको वो बता दिया है। तो देखते हैं एक बार फिर से, THIN थिन, थिंक, थिक, 30, थम, B साइलेंट होगा, थॉट, थ्रेड एंड थ्रू। आखिरी साउंड हमारा है TH, TH ये है हमारा एंड का साउंड, ये भी होगा आपका थ, TH थ। BATH बात, बाथ, BATH बात, बाथ, बात। MATH मैथ, मैथ, ए का साउंड ए, मैथ। अगला है TEETH टीथ, टीथ। नेक्स्ट है MONTH, इट्स मंथ, मंथ। सेकेंड लास्ट है माउथ, माउथ, माउ, TH थ, माउथ, ये प्लस। तो आखिरी साउंड हमारा है CLOTH, क्लोथ, क्लो, TH थ, क्लोथ। बाथ, मैथ, टीथ, टीथ एंड मंथ, माउथ एंड आखिरी साउंड है क्लोथ। तो फ्रेंड्स, हमने तीनों ही साउंड को क्लियर कर लिया है। एक्चुअली में ये तीनों के साउंड क्या थे? थ ही थे। एक द था, थ एंड थ। ये थ स्टार्टिंग का था और ये थ एंड का साउंड था। फर्स्ट एग्जांपल है थिक, थिन एंड क्लोथ, थिक, थिन एंड क्लोथ, अ थिक थिन क्लोथ। सेकेंड एग्जांपल है दिस थ्रेड एंड थिन, दिस थ्रेड इज थिन। थर्ड एग्जाम्पल है 30 थ्रेड एंड थिन,
शी हैज़ 30 थ्रेड इज थिन। फोर्थ एग्जाम्पल है दैट मंथ दे थॉट मैथ। इन दैट मंथ दे थॉट फॉर मैथ। इन दैट मंथ दे थॉट फॉर मैथ। एंड फिफ्थ एग्जाम्पल है दे थॉट बाथ एंड देयर। दे थॉट फॉर बाथ एट देयर। और आखिरी एग्जाम्पल आज का हमारा है दोज थिन। दोज आर थिन बॉयज। दोज आर थिन बॉयज। तो फ्रेंड्स आज का लेसन भी हमने कंप्लीट कर लिया है डे 53 का। आज हमने सीखा साउंड TH के बारे में। TH के 3 साउंड होंगे। फर्स्ट होगा द, सेकंड होगा थ और थर्ड भी होगा थ। सेकंड वाला थ जो होगा वो स्टार्टिंग का होगा और थर्ड वाला जो है वो एंडिंग का थ। फ्रेंड्स आज का लेसन यही ख़त्म होता है। मिलते हैं अगले लेसन में। तब तक के लिए आप प्रैक्टिस करते रहिए, सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए आप बेल को जरूर प्रेस करें। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।